अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इमरान इलेक्ट्रिक और मैं हूं आपका दोस्त इमरान। आज की इस वीडियो में हम इस सुपर एशिया ड्रायर मशीन को ठीक करेंगे जो कि बहुत ज़्यादा शोर करती है और हम इस वीडियो में इस शोर को कम करेंगे। अब सबसे पहले तो हम उन दोस्तों का शुक्रिया अदा करते हैं जो कि हमारे इस चैनल इमरान इलेक्ट्रिक को सपोर्ट के साथ साथ वीडियोज़ को लाइक भी करते हैं। और इसके अलावा हम नए दोस्तों से भी गुजारिश करते हैं कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो हमारी इन वीडियोस को लाइक ज़रूर किया करें और साथ साथ इस चैनल इमरान इलेक्ट्रिक को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें, क्योंकि हम इसी तरह की वीडियोस आपकी मर्ज़ी की लाते रहते हैं। तो अब चलते हैं वीडियो की तरफ और एक बार इस ड्रायर मशीन की आवाज़ को सुन लेते हैं। शायद आपको लग रहा हो कि ये आवाज़ इस मोटर की है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, बल्कि ये आवाज़ इस मोटर के ऊपर लगी ड्रम सील की आवाज़ है, जिसके बुश में बहुत ज़्यादा गैप आ गया है और इसकी वजह से ये आवाज़ दे रही है। अब हम इस ड्रम की इस सील को तब्दील करेंगे। ड्रम सील को तब्दील करने के लिए इस मशीन को उल्टा के इन पेचों को खोलेंगे। पेचों को खोलने के बाद मशीन को इस तरह लिटा देंगे और याद से हम इस ड्रायर मशीन को यहाँ से रिपेयर करेंगे। और इसके बाद हम इसका ये बोल्ट खोलेंगे और इसको 4 mm की L की से खोलेंगे। बोल्ट को खोलने के बाद एक तरफ से मोटर को पकड़ना है और दूसरी तरफ से किसी साथी की मदद से ड्रम को ऊपर की तरफ से खींचकर बाहर निकालना है। इसके बाद मशीन को सीधा करके ड्रम को निकालने के लिए इन पेचों को खोलना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को देखने के साथ साथ लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस चैनल इमरान इलेक्ट्रिक को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। अब पेचों को खोलने के बाद ऊपर से इस कवर को इस तरह से सीधा करके और फिर इस ड्रम को निकालना है। अब मशीन को फिर से लेटा देना है और फिर इसका ये पाइप खोलना है। पाइप को खोलने के बाद ड्रम सील को खोलने के लिए मशीन के इस हिस्से को इस तरह एक तरफ साइड पर करना है और फिर ड्रम सील के इन पेचों को खोलना है। पेचों को खोलने के बाद ड्रम सील को कुछ इस तरह दबाकर अंदर की तरफ निकालना है। अब सील को निकालने के बाद इसका अच्छी तरह से जायज़ा लें। ये सुपर एशिया की 5 नंबर की सील है। इनके मुख्तलिफ साइज़ होते हैं और आपकी मशीन की सील का साइज़ कुछ और भी हो सकता है, लेकिन नई सील लेते वक्त पुरानी सील को साथ लेकर जाना चाहिए और पुरानी सील के साइज़ के साथ मिलाकर नई सील लेनी चाहिए। अब हम इसके ऊपर से सील को उतारेंगे और इसके साथ की नई सील लगाएंगे। ये हमारी पुरानी सील है और ये हमने नई सील लाई है। इसकी कीमत पाकिस्तान में 250 रुपये है। अब हम इस सील को इसके साथ लगाएंगे। सील को मशीन के साथ लगाने से पहले एक बार ड्रम के साथ लगा कर देखते हैं और याद रहे इस ड्रम को लगाते वक्त इसमें ग्रीस लाजमी लगानी है, नहीं तो ये जाम हो जाएगी। अब इस सील को उतारते हैं और ड्रम को मशीन में लगाने के लिए इसके साइड में इस तरह स्मथ बॉन्ड लगानी है। अब हम सील को मशीन के अंदर की तरफ इसी तरह प्रेस करेंगे जिस तरह निकाला था।
और इसके पेच भी लगा देंगे। अब हम सील में ग्रीस लगाएंगे और ड्रम को इस सील में लगा देंगे। इसके बाद ड्रम के एक्सल को मोटर के साथ जोड़ देंगे और एल की से बोल्ट को भी टाइट कर देंगे। अब हम मशीन को सीधा करके इसके सारे पेच लगा देंगे और मशीन को चला कर देखेंगे। अब अगर आपने ड्रायर मशीन के कनेक्शन करने हैं तो इस वीडियो को देखें, और अगर इसकी तार को तब्दील करना है तो इस वीडियो को देखें। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल इमरान इलेक्ट्रिक को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया।